नमस्कार सभी को। पिछले महीने मई के महीने में 8 साल छोटी से बच्चे के साथ में जो फिज़िकल असोल्ट या फिर कह लीजिए जो असोल्ट हुआ था उसको लेकर काफ़ी हंगामा चला, काफ़ी केस चला। तो मैं बताना चाहूँगी इस वक्त हम आए हुए उसी केस के लिए सरजूसा पुलिस स्टेशन में, जहाँ हमें इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि जो मैंने की उसे लुकवी बोजिक उसे अरेस्ट किया गया है। तो अभी हम जाएंगे क्योंकि यहाँ का जो पाकिस्तान के जो SP है वो ब्रीफिंग करने वाले हैं, तो उनसे जानेंगे डिटेल क्या है, कहाँ से उन्हें अरेस्ट किया गया और जो केस है उसका इन्वेस्टिगेशन कहाँ तक पहुँचा। चलिए, तो आज ये प्रेस ब्रीफिंग सरजूसा PS केस नंबर 4 2021 का बारे में है। नाउ वी आर एट द सरजूसा पुलिस स्टेशन एंड इन फाके किसंग डिस्ट्रिक्ट एंड ही इज ऑफिसर इन चार्ज ऑफ सरजूसा पुलिस स्टेशन इंस्पेक्टर पादी पायांग एज वेल एज ही इज IO ऑफ द केस, IO ऑफ द केस नंबर 4 आई मीन टू से। एंड द केस गोज लाइक दिस। On 26/5/2021, one Sri Jumko Lekam of Digalmuk village, POPS Sejusa of district Pake Kesang, has lodged a written complaint at Oman police station Itanagar to the effect that in the year 2018, one Sri Bomli Riva, his neighbor, along with Sri Lukbi Bozir, approached him with a request to allow his minor daughter to stay with Lukbi Bozir with a promise to give her education in school and would take care of her as daughter. Accordingly, he has allowed Sri Lukbi Bozir to take his daughter with him. But since then, Sri Lukbi Bozir never brought back his daughter. On his asking through telephone, Sri Lukbi Bozir informed him that his daughter is in a good health. But during this second wave pandemic lockdown session, Sri Lukbi Bozir informed and asked him to come to Itanagar, Panging, Tuting, and finally at Pasighat to take away his daughter. On reaching Pasighat, his daughter was finally handed over to him at Pasighat bus station by Lukbi Bozir and then fled away from there. It was found that his daughter sustained multiple oil and fresh injury on her whole body. On queries, his daughter stated that she was brutally subjected with cruelty and physical assault every day by Sri Lukbi Bozir and his wife. Accordingly, on receipt of written complaint, Oman Police Station Itanagar has registered a 0 FIR. ये पहले 0 FIR Itanagar में रजिस्टर हुआ था। Then the case has been transferred to Sejusa police station. Why? Because the jurisdiction lies in Sejusa. Hence, on the receipt of 0 FIR from Oman police station Itanagar, OC police station Sejusa has registered a case with Sejusa PS case number 04/2021 under section 363, 326, 34 IPC, read with section 75 Juvenile Justice Act and Section 14 Bonded Labor Act on 28/5/2021 and take up the investigation. ये केस का जिस्ट, दिस इज द जिस्ट ऑफ द FIR एंड आफ्टर रजिस्ट्रेशन ऑफ द केस वी इमीडिएटली टेकन अप द इन्वेस्टिगेशन एंड अरेस्ट द को एक्यूज श्रीमती Miti Lego Bozir, who is the wife of prime accused Lukbi Bozir. She was arrested at Yenkyong on 31/5/2021. And during course of the investigation, we received medical legal certificate. So, as per the medical legal certificate, as per the observation made by the medical legal certificate, some section added, that is section 376 IPC, that is the rape section, and read with section 6 of POXO Act. And after that, ये सब करने के बाद तब 3 तारीख को यहाँ हम लोग को एक कोर्ट सेशन कोर्ट बोमडिला से एक ऑर्डर मिला कि एक्यूज का जो है डिफेंस लॉयर है
उसने इंटरसेप्टर बेल के लिए फाइल किया. देन ऑनरेबल कोर्ट ऑर्डर टू अफेयर बिफोर द कोर्ट ऑन 7th ऑफ दिस मंथ फॉर द बेल हियरिंग. तो उसमें बेल को ऑब्जेक्शन करने के लिए मेरा ओसी कुम पाके किसान डिस्ट्रिक्ट का और सीजूसा का जो ओसी है, जो जब इस केस का जो आयो है, तो उसने बहुत सारा पॉइंट ऑब्जेक्शन के लिए लिख के तो पर्सनली उधर गया इंस्पेक्टर पाली पायन साहब. पर्सनली जाके उधर में कोर्ट ऑनरेबल कोर्ट का सामने उसको एक्सप्लेन किया किस वजह से इसको एंटीसेप्टर बेल नहीं देना चाहिए. तो ऑनरेबल कोर्ट ने मेरा आयो ने जो प्रे किया है उसको कंसिडर करते हुए ही केप्ट रिजर्व द बेल हियरिंग फॉर द 7 days एंड द नेक्स्ट डेट वॉज फिक्स ऑन 14th ऑफ दिस मंथ. तो 14 तारीख को फिर फिक्स हुआ था. तो उसमें कुछ वेरिफिकेशन होना था, कुछ फेक फाइंडिंग होना था, उसको हम लोग जितना हो सके बागडोर करके और रातों रात कर लिया. तो करके फिर आयोग गया उधर, पर्सनली गया, जाके उसमें फिर बेल को ऑब्जेक्शन किया. तो फाइनली एंटीसेप्टर बेल हैज़ बीन कैंसल. तो एंटीसेप्टर बेल कैंसिल होने के बाद तब हम लोग ने बहुत सारा प्रेशर टैक्टिक्स अप्लाई किया, क्योंकि एक्यूज कुछ दिन के लिए हम लोग अंदाज़ा लगा लिया था वो तो जंगल में होगा. तो जंगल में होने से तो मॉडर्न गेजेस वगैरह यूज़ नहीं होता है. तो इसलिए हम लोग बहुत सारा प्रेशर टैक्टिक्स अप्लाई किया और उसका भी कानूनी तौर पे जो दाव पे जो करना था उसने कर लिया. इसके बाद कहीं चारा नहीं रहा. तब वो प्रेशर टैक्टिक को सकम होके उसने ये किया कि हम सरेंडर करेगा. तो हम लोग होगा ठीक है सरेंडर करो या कुछ भी करो, लेकिन कस्टडी में आ जाओ क्योंकि केस को पहले इन्वेस्टिगेशन करना है. तो उसने कल ये पासीघाट रोड नियर पदोमिनी नॉर्थ लखीमपुर आसाम उस जगह में सरेंडर किया और मेरा इन्वेस्टिगेशन टीम उधर जाके उसको अरेस्ट कर लिया. तो अब तक का केस डेवलपमेंट इतना है और हम लोग 7 दिन का पुलिस रिमांड लिया है और 7 days का पुलिस रिमांड आज से शुरू होता है और 7 दिन में हम लोग जो भी इंटरोगेशन करना है और जो उसको जॉइंट इंटरोगेशन करके हम लोग उसमें जो भी सबूत मिलता है तो उसी के दौरान जल्द से जल्द हम लोग चार्जशीट फाइल करेंगे. तो सबसे पहले थैंक यू. वहाँ हम लोग को पता नहीं था ये लुकबू बोजर जो है हम लोग का ये रिश्तेदार है. तो एक बहुत बड़ा एक वायरल वीडियो का कारण हम लोग चिंता था फैमिली लोग. हम लोग को पता भी नहीं था वो कहाँ है. तो आज पता चला उसको अरेस्ट हुआ है. हम लोग जानने के लिए आया क्या कारण के लिए उसको अरेस्ट हुआ है, लेकिन पता चला कि वायरल वीडियो में उसको रेपिस्ट वगैरह एक्यूज ये आपका कन्विक ही डिक्लेयर कर दिया उसको ना आपका ये सोशल मीडिया वाला. तो मेरा एक रिक्वेस्ट है, अभी पता चला है कि उसने नहीं किया है वो चीज़. और हम लोग का दुख का बहुत बड़ा दुख है मीडिया पर्सन से आप लोग से कि रिक्वेस्ट है विदाउट आदमी का कन्विक्ट आप लोग वन साइडेड स्टोरी को पब्लिश नहीं करने से ठीक है मेरा हिसाब से. तो जो वायरल वीडियो फैला था उसमें हम लोग बहुत दुख था, वो बच्चा का साथ में ऐसा इंसिडेंट हुआ है बोल के. तो हम लोग भी चिंता था शायद गलत किया होगा, तो कहीं ना कहीं ये गलत चीज़ तो होगा तो हम लोग भी अरेस्ट होना चाहिए सोचा था. आज पता चला है बच्चा का वो किसी ने किया है और वो जो मारा पिता वाला जो दागी वगैरह है वो कहानी कुछ और ही निकल गया. बच्चा जो पहले से बॉयल वगैरह निकलता था उसका मेडिकल ट्रीटमेंट का भी है ये सब था. तो अभी सुनने में आया कि वो फ़िलहाल आपका ये एंटीसिपेटरी बेल के लिए मीडिया स्टेटमेंट के लिए वो अपना को क्लियर करेगा बोल के मीडिया में आपका सोशल मीडिया में वो रुक रहा था बोला. तो सुनने में आया है अभी देखा है तो अरेस्ट तो हो गया, अच्छा है. और मेरा एक रिक्वेस्ट है आपका मीडिया से विदाउट कन्विक्ट आदमी को रेपिस्ट डिक्लेयर नहीं करने से ठीक है. ऐसा है रेपिस्ट बोल के कहीं मीडिया में मेंशन नहीं किया मीडिया वाला ने. सोशल मीडिया तो वाइडर रेंज है ना, वो तो कोई भी यूज कर, लेकिन कोई भी मीडिया पर्सन ने
अभी तक रेपिस्ट बोल के या फिर कल्पिट बोल के मेंशन नहीं किया है। एक्यूज जो है मैंने एक्यूज जो पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से कहा गया था उसी को ही मेंशन किया। बाकी सोशल मीडिया में लोग क्या कहते हैं वो तो मीडिया वाला से रिलेटेड नहीं है ना। तो हम लोग भी जो अपना ड्यूटी, हमने भी कोशिश की थी कि फैमिली वाला से बाइट ले सके, इंटरव्यू ले पाए, लेकिन नहीं मिल पाने के कारण से हमने पुलिस का साइड को डाला एंड परिवार का जो विक्टिम का जो परिवार है जो कह रहे हैं उसका ही लिया। और हम देखेंगे तो सर लाइक इट्स बीन मोर देन 3 or 4 weeks ना, इतना वीक हो गया तो इतने दिनों तक। अभी तो जैसे आप बोल रहे हैं कि सोशल मीडिया में देख रहे थे, उस समय में यू हैव प्लेटफॉर्म देन। नहीं उसमें हम लोग रेस करना था, लेकिन हम लोग को लगा कि कहीं ना कहीं लुगबी बोजर जो हम लोग का रिश्तेदार है वो कहीं ना कहीं वो भी कन्विक्ट थे क्या। हम लोग डिक्लेयर नहीं करना चाहता था कभी। अभी पता चला है कि संघ का एसपी ने अभी प्रेस ब्रीफिंग किया है। तो एसपी साहब ने बताया कि लुगबी बोजर जो है उनका ऊपर में केस रजिस्टर हुआ था 0 FIR वोमेन PS ईटानगर। अच्छा अच्छा। Basing on that, the case has been transferred to Sejusa. And accordingly, Sejusa वो arrest को await करने के लिए उन्होंने West Kameng District जो court है, आप लोग यह हमारा जो jurisdiction है वहाँ उन्होंने anticipated किया हुआ था जो reject हो गया। Reject होने के बाद में mounting pressure होकर के उन्होंने पदुमनी थान। इसका ऊपर में आपको कुछ बोलना है क्या? इसका ऊपर में हमको यही बोलना है कि कहीं भी हो, कहीं भी ये उसका ये में कहानी जो चल रहा है उसको वन साइडेड स्टोरी नहीं बनाना चाहिए, मेरा रिक्वेस्ट है। आपको क्यों ऐसा लगता है वन साइडेड है सर? ये इसलिए लगता है क्योंकि उसने खुद बताया है आपको हाँ, उसने खुद बताया है कि हमने ये गलत काम नहीं किया है, इस गलत काम को किसी और ने किया है। तो मेरा काइंडली रिक्वेस्ट है, मेरा पुलिस डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट है, उसके आपको सोशल मीडिया वाला से भी रिक्वेस्ट है और मीडिया पर्सन से भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इन फेयर इन्वेस्टिगेशन का साथ दीजिए, बल्कि ना कि वन साइडेड स्टोरी का नीट एंड क्लीन करना चाहिए। तो अभी तो सोशल मीडिया में जो फैल गया वो रेपिस्ट है या ये आपका बच्चा का ये करने वाला है, तो उसमें उसका लाइफ भी, उसका जो ज्वाइनिंग फैमिली जो है, हम लोग जो अभी उसका जो ज्वाइनिंग फैमिली है, हम लोग को चिंता हो रहा है कि कहीं ना कहीं वो रेपिस्ट है, तो हम लोग को बहुत तकलीफ लग रहा है। तो इसलिए हम लोग चाहता है कि उसको फेयर इन्वेस्टिगेशन होना है और एक्चुअली वो करने वाला कौन है वो निकलना है। तो